आपका शुभ नाम? मेरा नाम अमिंदर सिंह है। अमिंदर जी। अमिंदर जी, आपको क्या क्या समस्या थी और हमारे प्रोडक्ट को लेने के बाद आपको क्या क्या फायदे हुए? मुझे पेट की प्रॉब्लम थी जी और जुकाम वगैरह रहता था। जी। कब से था सर ये दिक्कत? ये बचपन से था। जी, पेट की समस्या और जुकाम वगैरह रहता था। हाँ जी, डस्ट वगैरह थी मेरे को। जी। तो काफ़ी फर्क लगा जब से मैंने ये यूज़ किया। जी, 1 से 1.5 ये महीना अपना प्रोडक्ट सर बताएंगे कौन सा प्रोडक्ट ले रहे हैं आप? ये है रेनेटस नोवा। ओके, मुझे 1 से 1.5 महीना हुआ है। 1.5 महीने से आप ले रहे हैं। हाँ। ठीक है, आपको ये प्रोडक्ट किन्होंने दिया सर? ये अमित जी के माध्यम से मुझे प्रोडक्ट मिला जी है। जी। बहुत बेहतरीन प्रोडक्ट है। ओके, मेरा यही मानना है कि ये प्रोडक्ट यूज़ करेंगे तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। और मैं यही कामना करता हूँ दोस्तों, ये हेमेंद्र जी हैं जिनको 1.5 महीने पहले प्रोडक्ट दिया गया अमित जी के माध्यम से, और आज इनको बहुत आराम है। सर कितना % आराम है? लगभग 70 से 80%। 80% आराम इनको मिल चुका है 1.5 महीने के अंदर। और मैं प्रभु से यही कामना करता हूँ कि आप आने वाले कुछ ही टाइम में आप पूरी तरीके से 100% ठीक हो जाएंगे। आगे लोगों को आप क्या संदेश देना चाहेंगे सर? बस मेरा यही मानना है ये रेनेटस नोवा यूज़ करिए, फिर उसका रिजल्ट देखिए क्या बेहतरीन रिजल्ट निकलता है। ओके, थैंक यू सर, थैंक यू सो मच।